بسم الله الرحمن الرحيم وبه قال حدثنا إسحاق بن موسى الأنصاري قال أخبرنا محمد بن معن المديني الغفاري قال حدثني أبي عن سعيد المقبوري عن أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال الطاعم الشاكر بمنزلة الصائم الصابر. حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ سے مروی ہے، وہ روایت کرتے ہیں جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے، جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، کھانا کھا کر شکر ادا کرنے والا، یہ روزہ رکھ کر صبر کرنے والے کی مانند ہے۔ یہ ترمذی شریف کی روایت ہے، اور اس میں جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس روایت میں ارشاد فرمایا کہ کھانا کھا کر اللہ پاک کا شکر ادا کرنے والا، یہ روزہ رکھ کر صبر کرنے والے کی مانند ہے۔ طاعم شاکر کو صائم صابر کی مانند قرار دیا گیا۔ صائم صابر کہتے ہیں ایک انسان روزہ رکھ لے، ایک عام روزے دار ہے، ایک صائم صابر ہے۔ صائم صابر کا مطلب یہ ہے کہ اس نے روزہ رکھا لیکن روزے کے ساتھ روزے کو تقوی کی حالت میں رکھا، حالت روزے میں، حالت صوم میں اس نے کوئی ایسا عمل نہیں کیا جس کی وجہ سے روزے پہ اثر پڑتا ہو۔ جیسے بعض مرتبہ آج ہم روزہ رکھتے ہیں، کھانے پینے سے تو رک جاتے ہیں، غیبت سے نہیں رکتے، جھوٹ سے نہیں رکتے، گناہوں سے نہیں رکتے، بدعملی سے نہیں رکتے، تو یہ صائم تو ہیں لیکن صائم صابر نہیں ہے، نفسانی خواہشات کو اس نے نہیں روکا۔ اور صائم صابر کے جو روزہ بھی رکھے اور روزے کے ساتھ ساتھ ہر قسم کے منہیات سے اجتناب کرے، ہر قسم کے گناہوں سے اجتناب کرے، کتنا ثواب ہوگا اس کا، یہ صائم صابر کہلاتا ہے۔ لیکن اس حدیث میں دیکھیں تشبیہ دی طاعم شاکر کو، ایک انسان کھانا کھا رہا ہے، اس نے کھانا کھایا لیکن کھانے کے بعد اس نے الحمدللہ کہا، یا کھانے کے بعد اس نے کہا یا اللہ تیرا شکر ہے، یہ اس روزے دار کی مانند ہے جو صائم صابر ہے۔ اب مطلقاً یہ اجر و ثواب میں اس کی مانند ہے، تو اس میں بعض علماء فرماتے ہیں کہ نفس ثواب میں یہ مقصد یہ ہے کہ اس کی مانند ہے۔ اب اس کا ثواب کم ہے یا اس کا ثواب زیادہ ہے یہ ضروری نہیں ہے، الگ بات۔ بعض علماء فرماتے ہیں نہیں، جیسا ثواب صائم صابر کو جتنا اجر و ثواب ملے گا اتنا ہی طاعم شاکر کو بھی ملے گا، اور بعض علماء کہتے ہیں کہ نفس اجر میں جو ہے کیا ہے، مشابہت دی گئی ہے، باقی اس کا ثواب اس کے مقابلے میں زیادہ ہے۔ بہرحال اس حدیث مبارکہ سے اندازہ ہوتا ہے کہ شکر گزاری کی صفت یہ کتنی بڑی صفت ہے، کتنی اہم صفت ہے۔ ایک جانب ایک شخص روزہ رکھ رہا ہے، کھانے پینے سے رکا ہوا ہے، مشقت برداشت کر رہا ہے اور منہیات سے رک رہا ہے، لیکن دوسری طرف ایک شخص کھانا کھا رہا ہے، وہ روزے دار بھی نہیں ہے، کھا پی رہا ہے خوب، اور وہ اجر و ثواب اسی طرح حاصل کر رہا ہے جیسے صائم صابر، اس لیے حاصل کر رہا ہے کہ اس نے اللہ پاک کا شکر ادا کیا۔ شکر گزاری کی صفت بہت بڑی صفت ہے۔ قرآن کریم میں اللہ پاک ارشاد فرماتے ہیں لئن شکرتم لازیدنکم ولئن کفرتم ان عذابی لشدید، دوسری جگہ اللہ رب العزت ارشاد فرماتے ہیں وقلیل من عبادی الشکور، بہت تھوڑے بندے خوش قسمت ایسے ہیں جو شکر گزار ہوتے ہیں۔ اللہ پاک کی کتنی نعمتیں ہم دن رات استعمال کرتے ہیں، لیکن ہم میں سے ہر ایک خود اپنے اوپر غور کر لے کہ کون کتنا شکر گزار ہے، کس کی زبان پہ الحمدللہ آتا ہے، کس کی زبان پہ شکر کے کلمات آتے ہیں۔ ناشکری، گلے شکوے،
इसमें तो हर एक आज माहिर है। ज़रा सी तकलीफ़ परेशानी आ गई, गिले शिकवे शुरू किया। हर इंसान आज गिले शिकवे कर रहा है। अगर किसी से पूछे भाई क्या हाल है, हर एक अपने शिकायतों के अंबार में बहुत बुरा हाल है, क्या कहें, सूरत हाल बहुत ख़राब है, माशी सूरत हाल ख़राब है, माशरती सूरत हाल ख़राब है, मार्केट की हालत ख़राब है, और गिले शिकवे शुरू हो जाएंगे। लेकिन दूसरी तरफ अल्लाह पाक की जितनी नेमतें वो इस्तेमाल कर रहा होगा, उसके लिए शुक्र का एक कलमा ज़बान पर हमारे नहीं आता कि अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह पाक का फ़जल है, बहुत अच्छी हालत में रखा है, बहुत सौ से अच्छा रखा है, अल्लाह पाक का बहुत शुक्र है। अल्लाह पाक को वो बंदा बहुत पसंद होता है जो शुक्र अदा करता है, जिसको आदत होती है। दूसरी बात ये समझ लें कि एक शुक्र लिसानी होता है और दूसरा शुक्र अमली होता है, और हर साहिब ईमान के लिए ज़रूरी है कि वो दोनों तरह का शुक्र अदा करे, शुक्र लिसानी भी शुक्र अमली भी। शुक्र लिसानी इसे कहते हैं कि इंसान के ज़बान पर शुक्र के कलिमात हो। पानी पिया अल्हम्दुलिल्लाह, खाना खाया अल्हम्दुलिल्लाह, कोई नेमत मिली अल्हम्दुलिल्लाह। एक मसला तो आज ये भी है ना, ज़्यादा से ज़्यादा हम अल्हम्दुलिल्लाह कहते हैं खाने के बाद या पीने के बाद, लेकिन बहुत सारी दूसरी नेमतें भी हम इस्तेमाल कर रहे हैं, क्या उसके बाद अल्हम्दुलिल्लाह नहीं कहना चाहिए? इंसान आफियत से घर पहुंच गया अल्हम्दुलिल्लाह, दुकान बंद कर रहा है, अल्लाह पाक ने फ़जल फरमाया अल्हम्दुलिल्लाह, अपनी औलाद को देखा अल्हम्दुलिल्लाह। बहुत सारे दिन भर में नेमतों को हम देखते हैं, लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह हम कहते नहीं हैं, या हम समझते नहीं हैं कि शायद इस पर अल्हम्दुलिल्लाह की ज़रूरत नहीं है। हालांकि कितनी नेमतें हम अल्लाह पाक की इस्तेमाल कर रहे हैं। हकीमुल उम्मत हज़रत मौलाना अशरफ अली थानवी रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं कि नेमतें दो तरह से हैं अल्लाह पाक के हम पर, एक वजूदी है, दूसरी आदमी है। वजूदी नेमतें तो वो हैं जो इस दुनिया में हमारे पास मौजूद है। दुनिया में हमारे पास कितनी नेमतें मौजूद है, सेहत की नेमत, बिनाई की नेमत, सुनवाई की नेमत, बोलने की नेमत, औलाद की नेमत, बहुत सारी नेमतें, ये सब वजूदी नेमतें हैं। दूसरी आदमी है, आदमी वो है जो इस दुनिया में नहीं, वो आखिरत में अल्लाह पाक देंगे। वो इस वक्त वजूद में नहीं है, लेकिन आखिरत में उनका वजूद होगा। इस वक्त वो आदम मादूम है, उसको आदमी कहा जाता है, आखिरत की नेमतें। लेकिन वजूदी नेमतें तो इस दुनिया में है ना। फिर वजूदी नेमतें भी दो तरह से हैं, बाज़ नेमतें वो है जो दाखिली है, दूसरी किस्म की वो है जो खारिजी है। हम अगर सिर्फ़ इन दाखिली नेमतों को भी देख लें, कितनी नेमतें एहसानात अल्लाह पाक के हम पर हैं। सबसे बड़ी नेमत उस दिन भी मैंने अर्ज़ किया तलबा से, वो हमारे पास क्या है, अल्लाह पाक ने हमें इंसान बनाया, अशरफुल मखलूकात बनाया। देखिए अल्लाह पाक की कितनी सारी मखलूकात हैं, इंसान है, हैवानात है, दरिंद है, चरिंद है, परिंद है, जिन्नात है, हशरातुल अर्ज़ है, सैकड़ों मखलूकात हैं, हज़ारों। इसमें अल्लाह पाक ने हमारा और आपका इंतखाब फरमाया अशरफुल मखलूकात। अल्लाह पाक चाहते हमें जानवर बनाते, खुदा ना खास्ता हम क्या कर लेते। आप देखते हैं ना, जानवर भी है, गधा अल्लाह पाक देखे ना, एक जानवर है अल्लाह पाक ने पैदा किया है, बोझ उस पर रखा जाता है दिन भर। इसी तरह आप और जानवरों को देख लें, अल्लाह पाक चाहते हैं हमें भी जानवर बना सकते थे, कुत्ता बिल्ली बना देते, गधा बना देते, लेकिन अल्लाह पाक ने हमें इंसान बनाया। वलकद करमना बनी आदमा, अशरफुल मखलूकात बनाया। लकद खलकना लिंसान फ़ी अहसनी तकवीम, इस पर आज तक मैंने शुक्र अदा किया कि अल्लाह तूने मुझे इंसान पैदा किया, हैवान पैदा नहीं किया। चूंटी होते, मक्खी होते, पैरों के नीचे आते, हम क्या कर लेते। और इसके बाद इतनी बड़ी नेमत, वो ईमान की नेमत है, बल्कि ये सबसे बड़ी नेमत है हमारे पास। दुनिया में अगर कोई ये पूछे कि सबसे बड़ी दौलत आपके पास क्या है, तो जवाब होना चाहिए ईमान। हम अपनी मादी नेमतें और दौलत गिनवानी शुरू करते हैं, ये है, ये है, ये है और ये है, नहीं, ईमान। क्योंकि असल ज़िंदगी तो आखिरत की है ना, दाइमी, ये आरिजी है।
दायमी ज़िंदगी की निजात जिस चीज़ पर मौकूफ़ है वो ईमान है। अगर इंसान के पास दुनिया में कुछ नहीं है लेकिन ईमान है और ईमान सलामत लेकर गया, ये खुशकिस्मत तरीन इंसान है। और दुनिया में सब कुछ है, सब कुछ है, लेकिन खुदा ना खास्ता ईमान नहीं है और बग़ैर ईमान के गया दुनिया का बदकिस्मत तरीन इंसान है। ये ईमान इतनी बड़ी नेमत और दौलत है। अल्लाह पाक ने हमें मुसलमान घराने में पैदा किया। आप देखते हैं ना इस दुनिया में कितनी मखलूक इंसान है जो ईमान नहीं रखते। उनके पास मादी चीज़ें बहुत हैं, असबाब बहुत हैं, दुनियावी चीज़ें बहुत हैं। और बाज़ मरतबा हम जो नासमझ किस्म के होते हैं हम उनकी दुनियावी चीज़ों को देखकर हम जो है हसरत में मुब्तला हो जाते हैं। देखें उनके पास ये है, ऐसे मज़े कर रहे हैं, अय्याशी कर रहे हैं। वो सिर्फ़ दुनिया है, आखिरत में फिर कुछ नहीं है। तो इस नेमत ईमान का शुक्र हम अदा करते हैं। पैदा हुए कान में अजान, अल्लाह का नाम, दिन भर में 5 मरतबा अजान की आवाज़ आती है। एक इस्लामी मुल्क अल्लाह पाक ने दिया, ईमान की नेमत है। खुदा ना खास्ता अगर किसी काफिर घराने में पैदा होते और हम भी किसी बुत के सामने माथा टेकते तो फिर क्या होता। और खुदा ना खास्ता अगर फिर बग़ैर ईमान के कोई दुनिया से चला जाए, कितनी बदकिस्मती है। तो ईमान मामूली नेमत है। फिर अल्लाह पाक ने हमें मुसलमान होने के बाद दुनिया में सही सालिम पैदा किया, सही उल आज़ा, सालिम आज़ा के साथ पैदा किया। बहुत सारे बच्चे ऐसे पैदा होते हैं पैदाइश कोई नाबीना है, कोई गूंगा है, कोई बहरा है, कोई पैरों से महरूम, कोई हाथों से महरूम, कोई ज़हनी सलाहियत से महरूम। ऐसा है या नहीं है? कितना ऐसे होता है। लेकिन मुझे और आपको अल्लाह पाक ने सही सालिम सही उल आज़ा पैदा किया। हाथ सलामत है, पैर सलामत हैं, आंखें सलामत हैं, देखें हम देख सकते हैं, वालिदैन को देख सकते हैं, अपने आइज़ा अकारिब को देखते हैं, अपने बच्चों को देख सकते हैं, बैतुल्ला शरीफ की ज़्यारत कर सकते हैं, रोज़ा अकदस की ज़्यारत कर सकते हैं। तो ये कोई आंखें कम नेमत है? जो सुनना चाहे सुन सकते हैं, बोलना चाहे बोल सकते हैं। बहुत सारे ऐसे हैं बेचारे बोलने से महरूम, सुनने से महरूम। और अगर सुनने से इंसान महरूम हुआ तो बोलने से खुद ब खुद महरूम होगा, क्योंकि जब कान में कुछ बात नहीं जाएगी तो ये कुछ बोलना नहीं सीख सकेगा। तो ये कोई कम नेमत है? हाथ सलामत है, पैर सलामत है, सेहत अल्लाह पाक ने दी, मस्जिद आ सकते हैं, अपने दुकान पे जा रहे हैं, आफियत के साथ खा रहे हैं, पी रहे हैं, नींद आ रही है। अब देख लें बाहर क्या सूरत हाल है। अस्पताल भरे हुए हैं। आज जाते हैं भाई अस्पताल में, वो कहते हैं बेड खाली नहीं है, ICU में जगह। अल्लाह पाक सब की हिफाजत फरमाए अस्पतालों से, इन चीज़ों से। कहते हैं ICU में जगह नहीं, अस्पताल में बेड नहीं है। ये किस बात पे दलालत करता है कि भाई अमराज आम हो गए। और ये कोई कम नेमत है कि अल्लाह पाक ने सेहत और तंदुरुस्ती की नेमत दी। अल्लाह पाक ने किसी का मोहताज नहीं रखा, वक्त नहीं है। वरना ऐसे ऐसे वाक़यात हैं कि इंसान शुक्र अदा करने के लिए फौरन हाथ उठा ले। बाज़ मरतबा अल्लाह पाक नेमत छीन लेते हैं सेहत की। और कोई अस्पतालों में आप जाके देख ले, मिसालें कम नहीं है। कैसे कैसे अमराज हैं, कैसे कैसे बीमारियां हैं। हमारे हज़रत ने लिखा है, हज़रत मौलाना पीरुज़ुल फ़क़ार नक्शबंदी साहब दामत बरकातुम ने, कि मैंने ऐसे शख्स को भी देखा कि जिसके मैदे में ऐसा मरज़ आया था कि अगर वो लेट जाता तो जो खाया था वो मुँह के रास्ते से बाहर आ जाता था, लेट नहीं सकता था। और फरमाए मैंने ऐसे शख्स को भी देखा कि जिसकी आँख की जो पलके हैं ना ऊपर का ये पर्दा, ये ख़राब हो गया था, इसने काम छोड़ दिया था। तो उसको क्या करना पड़ता था, यहाँ पे इस देखने के लिए इसको पकड़ना पड़ता था, ऊपर करना पड़ता था। अब आप बताएं, इसी तरह ऐसे मरीज़ को भी देखा जिसकी पलक नहीं झपकती थी। ये पलक जो हम झपकते हैं ना, हमें इसका एहसास नहीं है, इसके कितने फ़ायदे हैं। अगर ये पलक झपकना बंद हो जाए, खुदा ना खास्ते सिस्टम ख़राब हो जाए, हमारी आँख धूल और मिट्टी से भर जाएगी और बिनाई चली जाएगी। कैसे मरीज़ को देखा, उसके यहाँ पे गड़े पड़ गए। क्यों? वो भाई ये पलक जो है ये झपकती नहीं है, ये खुली रह गई।
तो अब क्या होता है कि आंख में धूल मिट्टी जा रही है, तो एक वाइपर है ना कुदरती, जैसे गाड़ी का वाइपर होता है। तो अब क्या है, डॉक्टरों ने कहा भाई थोड़े थोड़ी देर बाद आंख में पानी डालना है, वरना आंख में धूल मिट्टी जम के बिना ही चली जाएगी। तो थोड़ी देर बाद वो पानी डालते थे, और एक इंसान जब एक चीज़ हद से ज़्यादा इस्तेमाल करें वो नुकसान भी करती है। तो कसरत इस्तेमाल से पानी के चेहरे की खाल पर गड़े पड़ गए। हज़रत थानवी रहमतुल्लाह अलैह ने लिखा, बड़े नवाब को मैंने देखा, फरमाते हैं हज़रत थानवी, कि जिसको ऐसा मरज़ लाहिक हो गया था कि इतना बड़ा नवाब था कि अरबों की जायदाद का मालिक होगा, लेकिन खाना क्या था कि मैदे में ऐसा मरज कुछ खा पी नहीं सकता था, और सिर्फ क्या खाना होता था, थोड़ा सा गोश्त उबाल के उसका शोरबा वो छान कर उसके कतरे मुँह में टपकाता था। कहा मेरे पास हर नेमत मौजूद है, तो हम दिन में खाते हैं पीते हैं, जो चाहते हैं खाते हैं, जो चाहते हैं पीते हैं, हम इस पर अल्लाह पाक का शुक्र अदा करते हैं, ये मामूली नेमतें हैं। तो सिर्फ दाखिली नेमतों को तो हम देख लें ना, आज शिकवे शिकायत है, मेरे पास कुछ नहीं है, मेरे पास कुछ नहीं है। अगर आपके पास कुछ नहीं है तो अगर कोई आपसे आँख मांग ले कि भाई इतने पैसे ले लो 1 करोड़ रुपये और ये आँखें दे दो, आप देंगे? कोई देगा? कोई देगा? ये ज़बान ज़रा मुझे दे दो काट के और 1 करोड़ रुपये ले लो, कोई भी सलीमुल फितरत इंसान नहीं देगा। कानों की सुनवाई दे दो, इतने पैसे ले लो, वो कहेगा मैं नहीं दूंगा। इसका मतलब है कि करोड़ों अरबों की नेमतें तो हमारे इस जिस्म में मौजूद हैं। ये दिमाग हमारा सही सालम है, खुदा न खास्ता आगे पीछे हो जाए इसकी एक रग, इंसान पागल दीवाना हो जाए, रोड पर पत्थर मारेगा, और देखते नहीं वो भी अल्लाह के बंदे हैं, बास बेचारे जहनी माजूर हैं, पागल खाने भरे हुए हैं, इस नफसियाती अस्पताल भरे हुए। हमने अल्लाह पाक का शुक्र अदा किया? सोचने की नेमत सही है, हर अल्लाह पाक ने कितनी नेमतें, ये तो दाखिली नेमतें मैंने चंद जिक्र की, दाखिली। खारिजी नेमतें कितनी है, बेशुमार अल्लाह पाक की नेमतों को शुमार नहीं किया जा सकता। कुरान करीम में अल्लाह पाक फरमाते हैं, वइन तउद्दू नेमतल्लाहि ला तुहसूहा, ये इस पर दलील है। इसीलिए उलमा ने लिखा है, रेत के ज़र्रात को गिनना मुमकिन हो सकता है अकलन, बारिश के कतरात को गिनना अकलन मुमकिन हो सकता है, लेकिन अल्लाह पाक की नेमतों को गिनना मुमकिन ही नहीं हो सकता। वइन तउद्दू नेमतल्लाहि ला तुहसूहा, अल्लाह पाक ने ख़ुद फरमाया। खारिजी नेमतों को देख लें, कितनी नेमतें अल्लाह पाक ने महफूज रखा किसी के आगे हाथ फैलाने से, ये कम नेमतें। बहुत सारे आप रोड पे यहाँ से निकलें, मस्जिद से निकलें, गली में निकलें, बाहर जाएं, गाड़ी में जाएं, बाज आते हैं बेचारे गरीब हैं, ज़रूरतमंद है, वो आपके आगे हाथ फैलाएंगे, लेकिन मेरे ये हाथ अल्लाह पाक ने महफूज रखा फैलाने से, इज़्ज़त के साथ रिज़्क रोज़ी रोटी मिल रही है, ये कोई कम नेमत है। घर की छत मुझे मुयस्सर है, हज़ारों नहीं लाखों नहीं बिला मुबालिगा करोड़ों लोग ऐसे हैं जिनके पास घर और छत नहीं है, छत भी नहीं है रात गुजारने के लिए, और हम तो अभी देख कर आए। अभी ये जो सैलाब की कैफियत आई, आप यकीन जाने सिंध में चारों सूबों में जाना हुआ, और मखलूक खुदा आसमान के नीचे बैठी हुई है, रातों रात घरों से महरूम हो गए। तो अल्लाह पाक देखे एक लम्हे में क्या से क्या हो जाता है, ये छत अभी हमारे पास है, खुदा न खास्ता कोई आसमानी आफत ज़मीनी आफत आ गई, उस ज़मीन वो घर चला गया, मैं क्या कर सकता हूँ। तो कम नेमत है कि इंसान अपने घर जिस वक्त चाहे जाए, महफूज छत है, दरवाज़ा है, दीवारें हैं, घर है, कितनी बड़ी नेमत है। कोई कम नेमत है, औलाद की नेमत अल्लाह पाक ने दी है, कम नेमत है। बहुत सारे ऐसे हैं औलाद की नेमत से महरूम है, वो चाहते हैं लेकिन बहरहाल अल्लाह पाक के फैसले हैं। औलाद बहुत बड़ी नेमत है, नेक बीवी का मिलना बहुत बड़ी नेमत है, वालिदैन मौजूद है बहुत बड़ी नेमत है, रिश्तेदार आइज़ा क़ारिब मौजूद है, एक ख़ानदान है, फैमिली सिस्टम है, ये बहुत बड़ी नेमत है। आज मग़रिबी मुआशरा जो अपने आप को था वो इन रिश्तों से महरूम है, उनके पास न रिश्ते हैं न रिश्तों की पहचान है। ये तो एक निकाह पाकिज़ा निकाह की बरकत है ना, हमारे पास कितनी नेमतें हैं हम मुसलमानों के पास, लेकिन हम अग़यार की तरफ कुफ़ार की तरफ ललचाई हुई नज़रों से आज देखते हैं। कितनी खारिजी नेमतें हैं हमारे पास। अल्लाह पाक ने हम और आपको दीन से जोड़ दिया, मस्जिद से जोड़ दिया, लेकिन आप मस्जिद आए हैं ये अल्लाह पाक की तौफीक से आए ना, इंसान का इसमें अपना कोई कमाल नहीं है।
कि इस बुनियाद पर खुदा ना खास्ता इंसान दिल में घमंड और तकब्बुर लाए या दूसरे की हकारत लाए। मुझे अल्लाह पाक ने मस्जिद के पाकीज़ा माहौल से जोड़ा, मदरसे से जोड़ा, दावत व तबलीग के काम से जोड़ा, तसव्वुफ़ के काम से जोड़ा, नेकी के सिलसिलों से जोड़ा। ये अल्लाह पाक की तौफीक है। बहुत सारे बाहर गुनाहों का माहौल है, आप जाएँ, गुनाहों के माहौल की कमी नहीं है। क्या क्या चीज़ें आज ईजाद हो गई है, कौन कौन सी जगहें हैं, कौन सा गुनाह ऐसा है जो आज नहीं हो रहा, कौन सा गुनाह आज नहीं हो रहा। बाकायदा दावतें दी जाती है गुनाह की, लेकिन हम और आपको अगर अल्लाह पाक ने महफूज रखा है इस गुनाह से, अपना रिस्क हलाल कमाते हैं, मस्जिद में आके नमाज पढ़ते हैं, घर बीवी बच्चों के पास जाते हैं, कितना सुकून और आफियत। अमन की नेमत बहुत बड़ी नेमत है। याद रखे जो नाशुक्री करता है ना, दो नेमतें इंसान के पास दुनिया में बहुत बड़ी है, एक रिस्क हलाल, दूसरा अमन, खौफ से अमन। अल्लाह पाक ने कुरान करीम में तस्किरा है ना, अल्लाह पाक ने कौम पर बहुत नेमतें की लेकिन उन्होंने नाशुक्री की बावजूद नेमतों के, तो अल्लाह पाक ने क्या इरशाद फरमाया कुरान में, फ़अज़ाक़हल्लाहु लिबासल खौफ़ वलजुअ। जब उस कौम ने नेमतों के बावजूद नाशुक्री की, फ़अज़ाक़हल्लाहु लिबासल खौफ़ वलजुअ, अल्लाह पाक ने उन पर खौफ का और भूख का लिबास डाल दिया, खौफ और भूख को उन पर मुसल्लत कर दिया। दो चीज़ें, दोनों नेमतें ले ली, ये दो नेमतें बहुत बड़ी है। मुझे हलाल रिज़्क मिल रहा है आफियत के साथ, अगर नाशुक्री कोई करता है अल्लाह पाक की नेमत छीन लेते हैं। फिर देखते हैं इंसान मारा मारा फिरता है, मारा मारा फिरता है, हर जगह खसारा हो रहा है, दुकान में घाटा हो रहा है, जिस कारोबार में हाथ डाल रहा हूँ नुकसान हो रहा है। हो सकता है मैं नाशुक्री के मरज़ में मुबतला हो गया हूँ। शुक्र अदा करके देखें, अल्लाह पाक इतना देंगे कि संभाल नहीं सकेगा इंसान। तो जब इंसान नाशुक्री करता है अल्लाह पाक रिज़्क छीन लेते हैं, फ़ाज़ाक़हल्लाहु लिबासल ख़ौफ़ वलजुअ, भूख में मुबतला कर देते हैं। दूसरा अमन की नेमत, ये बहुत बड़ी नेमत है। हम आफियत के साथ हैं या नहीं है, सुबह इत्मीनान से निकल के मस्जिद आते हैं, तलबा मदरसे जाते हैं, कोई साथी ऑफिस जाते हैं, कोई घर जा, कोई अपने दुकान जा रहा है, कोई मार्केट जा रहा है, अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह पाक का बहुत फ़ज़ल है अमूमी तौर पर। लेकिन खुदा ना खास्ता अगर कहीं जंग का माहौल है, ख़तरे का माहौल है, किसी की दुश्मनी है, आप उनसे पूछें उनकी क्या हालत होती है। ये जो दुश्मनदार लोग होते हैं अल्लाह पाक हिफाजत फरमाए, ये कितना ख़तरनाक वक्त होता है, आप पूछें ज़रा। पाँच दफ़े गांव देहात इन इलाकों में होती है ना, कहते हैं हमारी दुश्मनी है, हम रात को नहीं निकलते। बाज़ ऐसे होते हैं वो कहते हैं मैं रात घर में नहीं गुजारता, मैं रात को घर आता ही नहीं हूँ, दुश्मन हमला कर देगा, इस रास्ते से हम नहीं गुजरते, यहाँ पे दुश्मन लोग रहते हैं, इस जगह से मैं नहीं गुजरता, वहाँ पे फला रहता है। ये खौफ है या नहीं है? रात इंसान घर में नहीं गुजार रहा, इस रास्ते से गुजर नहीं सकता, रात को मैं निकल नहीं सकता, इस वक्त मैं नहीं जा सकता, हर वक्त ख़तरे में, हर वक्त खौफ में। तो ये कितनी अनेक परेशान कुन ज़िंदगी है। हम और आप जब चाहें घर से निकलें, जिस रास्ते से चाहें जाना है, जिस वक्त जाना है, दुकान जाना है, मस्जिद आना है, ये अमन आफियत नहीं है, ये नेमत नहीं है, ये अल्लाह पाक की बहुत बड़ी नेमत है। तो ये तो चंद मैंने ज़िक्र की, लेकिन इतनी नेमतें हैं जैसे मैंने अर्ज़ किया कि जिसको इंसान शुमार में भी नहीं ला सकता है, हाथ है शुमार में। तो इसीलिए देखें कि जो इंसान शुक्र का आदी हो जाता है फिर अल्लाह पाक अपने ख़जाने खोल देते हैं। और शुक्र मैंने अर्ज़ किया आखिरी बात कि शुक्र लिसानी भी हो ज़बान से, लेकिन उसके साथ शुक्र अमली का होना भी ज़रूरी है। शुक्र अमली किसे कहते हैं कि इंसान अल्लाह पाक की जितनी नेमतों को इस्तेमाल कर रहा है सबको अल्लाह पाक की इताअत के लिए इस्तेमाल करे। कोई नेमत अल्लाह पाक की नाफरमानी में इस्तेमाल नहीं होनी चाहिए। यह आँख नेमत है ना, मैं इसको इस्तेमाल करूँ तिलावत में, वालिदैन की ज़ियारत में, नेक कामों में, लेकिन मैं इस आँख को इस्तेमाल कर रहा हूँ बदनज़री में, गुनाह की चीज़ें देखने में, तो ये इस नेमत की क्या हुई? ना शुक्र। कान नेमत है, मैं इसको इस्तेमाल करूँ नेकी के कामों में, लेकिन मैं कान सुन रहा हूँ गीबत सुनने में, गाने सुनने में, मौसीकी सुनने में, ये इस कान की ना शुक्री है नेमत समाअत की। ज़बान अल्लाह पाक ने नेमत दी कि इससे इंसान नेकी के काम करे, मैं गालम गलोच कर रहा हूँ, गीबतें हो रही है, झूठ बोला जा रहा है, तो ये इस नेमत की ना शुक्री नहीं है। तो नेमत अमली का होना भी ज़रूरी है।
शुक्र अमली का होना भी ज़रूरी है, शुक्र लिसानी भी हो शुक्र अमली भी हो, फिर आप देखेंगे कि अल्लाह पाक कितनी नेमतों से नवाजते हैं। अल्लाह पाक सही अमल की तौफीक नसीब फरमाए। अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन वल आकिबतु लिल मुत्तकीन। وصلى الله وسلم على نبينا محمد وآله وأصحابه أجمعين برحمتك يا رب।